समझ नहीं आता इस जमाने में हम वफा करें तो किससे करें। मिट्टी से बने लोग यहाँ कागज के टुकड़ों के लिए बिक जाते हैं। बहुत दर्द होता है उस वक्त जब हम अंधों की तरह किसी पर विश्वास करें और वो हमें महसूस करा दे कि हम वाकई अंधे हैं। हिम्मत इतनी थी कि समंदर भी पार कर सकते थे, मजबूर इतने हुए कि 2 बूंद आंसुओं ने डुबो दिया हमें।